वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप दोस्तों। मेरा यूट्यूब चैनल ऐसे टेक्निकल वर्क। दोस्तों आज बात करेंगे एलईडी बल्ब ठीक करने के बारे में, रिपेयरिंग के बारे में। एक एलईडी बल्ब जो आपके घर में फ्यूज़ हो जाता है, ख़राब हो जाता है, आप दोबारा से उसको अपने काम में कैसे ला सकते हो। तो दोस्तों इस बारे में आज बात करेंगे। आपने वीडियो पूरी देखनी है, स्किप नहीं करनी। इंशाल्लाह आपको पूरी मालूमात मिलेगी और पूरी आप इस पर काम सीख भी जाएंगे इंशाल्लाह। तो दोस्तों 12 वाट रिपेयरिंग के बारे में ये देखेंगे। जो है मैंने इसमें से निकाली है, पहले से निकाल रखी है। वीडियो लंबी हो जाती है, देख सकते हैं आप, ये जली हुई है। तो दोस्तों बाद लोग क्या करते हैं कि इसमें वो लगा देते हैं, टांके लगा के चला देते हैं। तो वो दोस्तों जो टांके लगाते हैं वो 1 घंटा 2 घंटे 4 घंटे या 1 दिन चलती है, बाद में वो ख़राब हो जाती है। तो दोस्तों जो यूट्यूब पे वीडियो लोग बनाते हैं, टांके लगा के चलाते हैं, वो सब झूठ और बकवास है। क्योंकि मैंने खुद इसका तजर्बा किया हुआ है, टांके लगा के मैंने इसको चलाया है। तो दोस्तों 1 2 या 1 दिन में कंप्लेंट वापस आ जाती है कि वो बल्ब ख़राब हो गया। तो दोस्तों टांका लगाना या इसको रिपेयर करना, इसी किट को चलाना दोबारा बेवकूफ़ी है। क्योंकि इसका पहले जो है दोस्तों, इसके अंदर सर्किट लगा होता है, ये आप देख सकते हैं। सबसे पहले इसका सर्किट हीट अप होता है, तो बाद में ये ख़राब होती है। तो बाल लोग क्या करते हैं दोस्तों, आप लेके जाते हैं, वो आपको टांका लगा के चला देते हैं। वक्ती तौर पे वो चलता है 1 दिन 2 दिन, बस उसके बाद बंद हो जाता है। आपके 40-50-30 रुपये ज़ाया हो जाते हैं। तो इससे बेहतर है दोस्तों आप अच्छी किस्म की न्यू जो है डीओपी ले आएँ बाज़ार से। ये डीओपी दोस्तों अच्छी अच्छी चीज़ चलने वाली जो है, ये 8-10 महीने चलने वाली चीज़ है दोस्तों। तो ये लगाएं। इसमें नॉर्मल भी मिलती हैं, वो नॉर्मल मैं लाता नहीं हूँ क्योंकि वो भी ख़राब हो जाती हैं, 2 हफ्ते चलती हैं, ख़राब हो जाती हैं। इसलिए चीज़ अच्छी सेलेक्ट किया करें और अच्छी चीज़ लगाएं। तो दोस्तों इसका लगाने का तरीका भी आपसे शेयर करता हूँ और चीज़ भी बहुत अच्छी है। तो ये मैं बेगम हो के जो कस्टमर है उसको 100 रुपये में लगा के बल्ब न्यू तैयार करके देता हूँ। ये न्यू उसमें लग जाती है और इसमें कंप्लेंट भी नहीं आती दोस्तों। तो दोस्तों आप इसको तैयार करते हैं, आपके सामने ये जो फालतू वायर इसके निकली है इसको हम काट देंगे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह से ये वायरें मिलती हैं बाज़ार से, आप भी ला सकते हैं, ठीक है। तो ये डीओपी लगाने का इसमें टांके की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सिंपल इसमें से एक पीस उतारें। ये दोस्तों ठीक हो गया, ये उतर गया। अब आपने क्या करना है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं इसके अंदर जैक लगा है, 2 वायर का ऑप्शन है इसके अंदर। जैक लगा हुआ है, 2 वायर का ऑप्शन इसके अंदर मौजूद है। ये देख रहे हैं, ये जैक है, या डीओपी A+ क्वालिटी की है दोस्तों। तो हम इसको लगाएंगे, ये जैक के अंदर 2 वायर लगाएंगे और ये वायर जो है अपने जगह पे दोस्तों बैठ जाएंगी। जैसे कि ये मैं लगा रहा हूँ आपके सामने। इसमें दोस्तों सबसे बड़ी ये बात, एक टांके की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। ये एक लगा चुका हूँ ये जैक के अंदर, ये आप दूसरी ये भी ला दी है दोस्तों, ठीक हो गया। तो दोस्तों ये दोनों मैंने वायर लगा दी। अब मैं इसको बल्ब के अंदर फिट करूँगा और बल्ब आपको चला के भी बताऊँगा। सिंपल वर्क है, बहुत सादा, और ख़ुद भी आप काम कर सकते हैं। जो भाई इस काम का शौक़ रखते हैं वो वीडियो पूरी देखा करें, चैनल सब्सक्राइब किया करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाली मज़ीद वीडियो उनको मिल सके। वो मेरी पहले भी वीडियो पड़ी हुई है यूट्यूब पे, ठीक है। तो दोस्तों हम तारों को इनको छीलेंगे, ये हल्की से हाथ से इसको जो है इंसुलेशन उतारेंगे, ठीक है। उतार लिया। तो दोस्तों इन 2 वायरों को हमने इस सुराख से यहाँ पे वायर निकालनी है, ठीक है। इस सुराख में से 2 वायरें ये डालेंगे, यहाँ से वायर निकालनी है, ओके। दोस्तों ये देखें वायरें 2 बार आ चुकी हैं, ठीक है। अब सिंपल हम एक वायर इसके साथ इस तरह बैंड कर देंगे। ये देखें बैंड हो चुकी है, ठीक है, ये बैंड हो चुकी है। अब क्या करेंगे, यही जो इसकी चूड़ी है 30-23, इसी को हम दोबारा लगाएंगे। ये एक वायर जो है हमने यहाँ पे बैंड कर दिया, आप देख सकते हैं। एक वायर सीधी रखनी है आपने और सीधी वायर यहाँ से आपने बैंड करनी है, ठीक है। ये हो गया दोस्तों, ठीक है। ये हो गया। अब पीछे इसकी जो हम पिन लगाएंगे इसी तरह से, ये पिन है, ये पिन लगा के दोस्तों हम इसको कैंची की मदद से जो एक्स्ट्रा वायर है हम काट देंगे। काट लिया दोस्तों। अब इसको हम पंच मशीन से पंच भी करेंगे, मेरी पहले भी वीडियो पड़ी है, आप देख भी सकते हैं। तो पंच आप वहाँ से आप देख लें पिछली वीडियो से।
तो ये मैंने पंच कर दिया। आपने पंच अगर देखना है तो मेरी नेक्स्ट वीडियो आप LED बल्ब के बारे में यूट्यूब पे देखें, तो वो पंच करने का आपको तरीका भी बता दिया है उसमें। ठीक है, तो अभी हम इसको आपके सामने इसका ये जो डिफ्यूज़र लगा लेते हैं। तो ये बल्ब दोस्तों मैंने आपके सामने लगा लिया, डिफ्यूज़र भी इसकी पंच भी कर लिया। आपने पंच सीखना है तो मेरी जो पहले वीडियो पड़ी है उनको सर्च करें, वहाँ पे जाएं और आपको पंच का तरीका भी मिल जाएगा। आपके सामने मैं लगा चुका हूँ। अभी मैं इसको टेस्ट करता हूँ और दोस्त पीछे, इसलिए मैं सीरीज पे इसको टेस्ट कर रहा हूँ तार के ज़रिए। सॉरी, तार सही नहीं लगी दोस्तों, तार सही नहीं लगी थी दोस्तों। अभी मैं इसको ये टेस्ट करता हूँ आपके सामने। ठीक है, डिफ्यूज़र लगा के, ये डिफ्यूज़र लगा लिया तो ये आपके सामने दोस्तों ये देख सकते हैं बल्ब ग्लो कर रहा है। तो दोस्तों इसी तरीके से आपने बल्ब को रिपेयर कर लेना है एट होम। आप अपने घर पे खुद इसको तैयार कर सकते हैं। इसी तरह आप फिर से देख लेंगे दूसरा बल्ब भी है, ये बड़ा बल्ब है, इसके अंदर बड़ी लगाएंगे हम। ठीक है, इसके यहाँ पे 12 वाट लगाएंगे, ये 12 वाट बल्ब है। तो इसी तरह ये सिंपल सा तरीका है। ये दूसरा भी मैं आपको जल्दी जल्दी लगा के चेक करा देता हूँ, वीडियो लंबी ना हो जाए। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को आगे ना किया करें, तरीका पूरा सीखा करें, पूरी अच्छी तरह से वीडियो देखा करें ताकि मुकम्मल मालूमात आपको मिलती रहे और आप काम को जान जाएं। तो दोस्तों इसी तरह से हम ये DOP न्यू वाली लेंगे। जो दोस्तों वो जो लोग टांके लगा के चलाते हैं या वो वक्ती तौर पे तो वो टांका चल जाता है, लेकिन 1-2 दिन 2 घंटे 3 घंटे बाद वो बल्ब दोबारा ख़राब हो जाता है, आपके पैसे ज़ाया हो जाते हैं। तो लिहाजा आपने अच्छी किस्म की DOP सेलेक्ट करनी है, वही लगानी है 12 वाट या 18 वाट में। वही आपने रिपेयरिंग के पैसे 50 पैसे ज़्यादा दे दें, लेकिन न्यू DOP लगाएं। ठीक है, छील लिए तारें, जैक में तारें लगा ली हैं। सिंपल हम इस तरह से बाहर निकालेंगे। ये बल्ब के अंदर बैठ गई है। एक तार को बैंड करेंगे, एक को यहाँ से बाहर निकालेंगे। ठीक है, टांके की ज़रूरत इसमें नहीं पड़ती, जैक में तार जो है वो खुद बहुत फिट आ जाती है। ये आप देख सकते हैं, ये मैंने फिट कर दी है। कैंची की मदद से बड़ी वायर भी काट दी है, डिफ्यूज़र भी लगा दिया है, चूड़ी में पंच कर लूँगा। ठीक है, तो अभी आपको चेक भी करा देते हैं। ये देखिए, ठीक है दोस्तों, ये और पुरानी जो मैंने निकाली ये पड़ी है, ये पड़ी है। अगर मैं इनको दोबारा चलाऊँ चाहूँ तो ये चल सकती हैं, ये दोनों दोबारा चल सकती हैं, लेकिन वक्ती तौर पे 1 दिन 2 दिन या 2 घंटे बस, उसके बाद ये बंद हो जाना है ना। क्योंकि सबसे पहले इसका सर्किट हीट अप होता है, ओवर करंट देता है तो ये ख़राब होती है। ये सर्किट ओवर करंट देता है तो ये ख़राब होती है। जब पहले ये ख़राब होता है, बाद में ये ख़राब होती है। अगर मैं वक्ती तौर पे इसको टांका लगा के चला भी दूँ तो ये 1-2 घंटे चलेगी, बंद हो जाएगी। अभी मैं आपको इसको चला के भी चेक करा देता हूँ। अब ये गर्म है, अभी चेक करा देता हूँ आपको, हो सकता है ये भी चल जाए, लेकिन वो वक्ती काम होता है दोस्तों। वक्ती काम करना फजूल होता है, काम वो जो पका हो। ये मैंने टांका इसको लगा दिया, 1 पॉइंट पे जला हुआ था, तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये चल पड़ा है। लेकिन दोस्तों ये ओवर करंट दे रहा है, ज़्यादा हैवी लाइट आगे शो कर रही है। ये 2 घंटे 3 घंटे 2 दिन या 3 दिन चलेगी, उसके बाद बंद हो जाएगी, आपके पैसे ज़ाया हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, इससे बेहतर आप न्यू किट का DOP का सिलेक्ट करें, अच्छी वाली है प्लस क्वालिटी वाली, वो इंशाल्लाह आपके देर पर चलेगी और 50 रुपये ज़्यादा लग जाएंगे, लेकिन ज़ाया नहीं होंगे आपके पैसे। ठीक है, ओके, अल्लाह हाफिज़ दोस्तों। चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें।